जैसे मैंने बोला, गर्म पानी, गर्म दूध, गर्म चाय, स्टीम इनहेलेशन, ये भी एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिस का ही काम करेंगे। और जितना ज्यादा हम लोग ये गर्म पानी, गर्म चाय, गर्म सूप, गर्म दाल, गर्म हॉट वाटर गार्गल्स करेंगे तो अंदर एडिमा, कंजेशन थ्रोट का कम होगा। जब एडिमा और कंजेशन कम होगा तो सांस लेने में आराम होगा और कफ बाहर आएगा तो जल्दी रिकवरी होने के चांस रहेंगे। इसका कैरी होम मैसेज है कि कफ सप्रेसेंट, कोडीन बेस्ड या क्लोरफेनिरामिन बेस्ड सिरप बहुत ज्यादा नहीं लेने, लेकिन ब्रोमहेक्सिन या एम्ब्रोक्सोल या एनेसिटाइलसिस्टीन, म्यूकोलाइटिक्स एक्सपेक्टोरेंट जैसे कफ सिरप्स हैं वो आप ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको ओटीसी सप्लीमेंट लेना है तो ये वाले कंपोनेंट्स के लिए लें। बहुत सारे लोग विक्स यूज करते हैं, विक्स के अंदर कैंपर होता है। कैंपर को आप लोकल एप्लीकेशन के लिए यूज कर सकते हैं, छाती पे यूज कर सकते हैं, नाक पे यूज कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। घरेलू इलाज है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग